Hello and assalamu alaikum. I'm Raja Sarwar Suhaib and welcome to another episode of Life at City 2. इस वक्त हम मौजूद हैं F6 के अंदर प्रेस क्लब के बिल्कुल सामने, जहाँ पे आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि एक मार्च जो है वो मुनक्किद किया गया है. और ये जो मार्च है, इट इज़ टू ब्रिंग अबाउट डिमांड्स टू वर्क ऑन द क्लाइमेट चेंज इफेक्ट्स, जो कि इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर मुख्तलिफ ममालिक को मुतासर करें. अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल है जहाँ पर जो क्लाइमेट इफेक्ट्स के चेंज के इफेक्ट्स हैं वो सबसे ज़्यादा देखे जा सकते हैं. तो इट्स इम्पॉर्टेंट कि हम इस मार्च जो ये मार्च है, इसके अंदर लोगों के साथ बातचीत करें, उनसे जानें कि उनके मुतालबात क्या हैं, क्या वो चाहते हैं इस मार्च से, और उनकी जो सोच है, जो डिमांड्स जिनके थ्रू उन्होंने बनाए हैं, उनको उजागर करें, ताकि जो इंतज़ामिया है या जो लोग इस वक्त इंचार्ज हैं इन पॉलिसीज़ को बनाने में, मेजर्स लेने में, ताकि इस इशू को रिजॉल्व किया जा सके, उन तक उनकी आवाज़ हम पहुँचा सकें. सो स्टिक अलॉन्ग, विल हैव अ ग्रेट टाइम. This is also life in Islamabad and life at City2. So hopefully you're gonna like it. Alright, so right now I am here with Maryam Shabir, who is one of the main organizers bhi hai, aur SDPI ko bhi represent kar rahi hai yahan pe. Ma'am, main sabse pehle jana chahta hu, what's the main purpose of this event? Itne sare log yahan pe, it's a huge turnout. So what do you want to achieve now? We have different demands from the government. Of course, globally we are doing it to call developed world to reduce emissions, because we are most vulnerable among top 10 countries from floods, heat wave and every other climatic extreme event. So we just want our government as well as developed world to act to reduce emission, and specifically my demand is to act against deforestation in Pakistan, act against timber mafia. We are planting 1 million trees in KP, we are planting 10 billion trees in whole Pakistan, but we are doing nothing when it's being cut down. Yes, and if any developmental project starts, you know, your green belts and trees are removed before doing EIA, which is quite unfortunate after a file work is done. So in this demand, we are marching against deforestation, against waste management, of course, which is environmental issue. It's not climatic issue, but indirectly it has to do with environment, because and heat waves and increased temperature, and we need to do, we need to plant more. And of course, there are some demands against industrial effluents and their treatments, and industries has to put some cap against their emissions and all. So we can say that, you know, all of us who are gathered over here, we are going to demand the international community as well to take the right measures that they're supposed to in order to contribute to this overall cause, right? Yes, because 70% emissions are contributed by top 100 companies in the world, which are not even in Pakistan or in South Asian countries mainly. So they have to do something about it, the mess they have created, and they have to reduce their carbon emissions, of course. Wonderful. It was really nice talking to you, and we'll be obviously covering this event and take more information about it. Thank you so much for being with us. Okay. और अब मेरे साथ एक एजुकेशनिस्ट जरीन साहिबा मौजूद हैं. थैंक यू मैम फॉर बीइंग हियर. मैं आपसे जानना चाहता हूं, आपका इस मार्च में शिरकत करने का मेन रीज़न क्या है, और आप क्या एक्सपेक्ट कर रही हैं इस मार्च के थ्रू हम क्या अचीव कर सकते हैं? मेरा इस मार्च में शिरकत करने का मेन रीज़न ये है कि बेसिकली मैं एक एजुकेशनिस्ट हूँ, तो मेरा ताल्लुक यंगर जनरेशन के साथ रहता है. एंड आई फील सो सैड कि जब हम ये प्लैनेट, ये अर्थ, ये दुनिया यंगर जनरेशन को दें, तो वी फील सॉरी, हम उनको क्या दें? ऑफ कोर्स वी हैव टू टेक केयर नाउ. सच अ बर्निंग इशू, क्लाइमेट चेंज इज सच अ बर्निंग इशू. इफ़ वी डोंट टेक एक्शन नाउ, ऑफ कोर्स आर यंगर जनरेशन विल नेवर फॉरगिव अस. वो हमें कभी माफ़ नहीं करेंगे, इसलिए कि हम उनको जो दुनिया देंगे वो ऑलरेडी पोल्यूटेड दुनिया और एक प्रॉब्लमेटिक दुनिया. इट्स आवर ड्यूटी, मॉरल ऑब्लिगेशन, और हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम इसके लिए जो अभी कर सकते हैं वो करें, ताकि जब हम ये दुनिया हैंड ओवर करें अपनी यंगर जनरेशन को, तो हम उन्हें बता सकें, वो हमें ब्लेम ना करें. डू यू एक्सपेक्ट इस मार्च के बाद क्या आप वो एटलीस्ट उजागर कर पाएंगी इस इशू को गवर्नमेंट के सामने? एटलीस्ट देखें, इतने लार्ज स्केल पे यंगस्टर्स, सीनियर सिटीजन्स, कॉमन मैन, सिविल सोसाइटी सब बाहर आ गए हैं,
ठीक है, तो कम अज़ कम एक आवाज़ तो उठाई है और यकीनन यकीनन इट कैन नॉट गो अननोटिस्ड, तो यकीनन कुछ ना कुछ फ़र्क पड़ेगा। ज़रूर, वी ऑल आर हियर फॉर दैट, राइट? बिल्कुल, इंशाल्लाह वी आर होपिंग फॉर दैट। थैंक यू सो मच फॉर टॉकिंग टू मी। थैंक यू जी, थैंक यू। इस वक्त मेरे साथ क्लाइमेट मिनिस्टर जो है जरताज गुल साहिबा। थैंक यू सो मच मैम फॉर जॉइनिंग अस। मैं आपसे जानना चाहता हूँ ये लोगों ने ऑर्गेनाइज कराया है, हाउ डू यू सी दिस ओवरऑल इवेंट, और आपको क्या लगता है इस जो इवेंट है उससे इम्पैक्ट क्या क्रिएट होगा? फ़र्क तो बहुत पड़ता है। देखिए, हम ये समझते हैं कि हमारी आवाज़ उठाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बहुत फ़र्क पड़ता है। हर जगह से जो आवाज़ आती है वो कलेक्टिव रिस्पॉन्स बन जाती है, और एक आवाज़ जैसे कश्मीर के लम्हे उठाई है, हर गली मोहल्ले से कश्मीर की आवाज़ जा रही तो हम दुनिया को प्रेशराइज करें। इसी तरह क्लाइमेट एक्शन है कि ग्रीन इनिशिएटिव्स हैं, और वो इनिशिएटिव्स क्या हैं कि अपने हिस्से की जिम्मेदारी हमने निभानी है, अपने मुल्क में अपने पानी के पीने के को आपने ज़ाया नहीं करना है, आपने अपने हिस्से के दरख्त लगाने हैं, आपने प्लास्टिक बैग को बैन करना है, उसका इस्तेमाल नहीं करना है, आप लोगों ने माहौल को आलूदा नहीं करना है। जहाँ पर गाड़ी इस्तेमाल होती है वहाँ अगर पैदल चलेंगे तो उससे बहुत फ़र्क पड़ेगा। तो यही हमने यहाँ से आवाज़ उठानी है कि पाकिस्तान अपने हिस्से की रिस्पॉन्सिबिलिटी कर रहा है, 100% नहीं है, लेकिन मजीद भी हमने करना पड़ा है। मुझे एटलीस्ट ये फ़ख्र हासिल है कि मेरी गवर्नमेंट और मेरी मिनिस्ट्री जिन्होंने आज तक इस हुकूमत ने से पहले जो 18-20 साल तक जब पाकिस्तान क्लाइमेट इंडेक्स रिस्क इंडेक्स में 7वें नंबर पे था और कोई लॉन्ग टर्म पॉलिसीज नहीं हुई, हमने की है, चाहे वो 10 बिलियन ट्री सुनामी है, चाहे वो क्लीन ग्रीन पाकिस्तान है, चाहे वो ग्लॉफ का प्रोजेक्ट है, चाहे वो वॉश का प्रोजेक्ट है, या चाहे ये अवेयरनेस प्रोग्राम। कैन वी से कि इनका प्रोटेस्ट ऑलरेडी सक्सेसफुल हो चुका है, क्योंकि आप ऑलरेडी इन डिमांड्स को रीइंफोर्स कर रही हैं? मेरा ख्याल है, क्योंकि अगर लोगों को क्लाइमेट चेंज की समझ ही ना होती, एक्शन की समझ ही नहीं होती, तो आज यहाँ पे इकट्ठे ही ना होते। कल एक ट्वीट किए सिर्फ मैंने, और आप ये लोगों को देख लें, इसका मतलब है कि लोगों को समझ है, लोग दुनिया के ऊपर नज़र रखते हैं, पाकिस्तान की पॉलिसीज के ऊपर नज़र रखते हैं, इसका मतलब है सिविल सोसाइटी, सोशल सोसाइटी, कॉर्पोरेट सेक्टर, मीडिया हमारे साथ रिएक्ट कर रहा है। मैम, एक फाइनल कमेंट, इंटरनेशनल कम्युनिटी का रोल, ऑब्वियसली उन लोगों ने तो फर्स्ट वर्ल्ड के लीडर ने इस चीज़ को रिजेक्ट कर दिया है दैट ही इज गोइंग टू शो एनी सॉर्ट ऑफ कंसर्न टुवर्ड्स दिस इशू, व्हाट इज योर टेक ऑन दैट? आई थिंक वही हम उनको रियलाइज करवाने आ रहे हैं कि जो चंद कंपनियां हैं और चंद जो ऐसे डेवलप कंट्रीज हैं जो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन में सबसे आगे, ये पूरा क्लाइमेट जो एक्शन है ना, ये जो ये पूरा क्लाइमेट रिस्क है, ये उनकी वजह से हम भुगत रहे हैं। सो इट्स नॉट अ नाइटमेयर, इट्स नॉट अ ड्रीम, इट्स नॉट कोई वो नहीं है कि जी ये कोई मजाक है, ये रियलिटी है, ये हमारे ऊपर आ चुका है। आप देखिए कि सबसे ज़्यादा जिंदगी फ्लड की वजह से, खुशसाली की वजह से, साइक्लोन की वजह से, हीट वेव की वजह से हम लोग जो है वो लोग लॉस करते हैं, GDP का हमारा लॉस होता है। इसका मतलब है कि रियलिटी है, क्लाइमेट चेंज आ रहा है। थैंक यू सो मच। और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं फेमस एक्टर डायरेक्टर उस्मान मुख्तार साहब। सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहता हूँ, यू आर ओवर हियर, इट्स अ ह्यूज टर्नआउट, कैसा लग रहा है आपको इवेंट, एंड व्हाट डू यू थिंक इज द मेन पर्पस ऑफ इट? यार, आई थिंक इट्स ग्रेट दैट पीपल हैव स्टार्टेड टेकिंग दिस कॉज सीरियसली। एट वन पॉइंट इट वाज अ कंस्पिरेसी थ्योरी, सो आई मीन इट फील्स ग्रेट। और इसका कॉज आई थिंक सबको पता ही है कि क्या है, इट्स taking climate change seriously, carbon emissions ko band karna, plastic waste phenkna, aware karna logon ko ke mat kijiye, don't cut your green belts, they are very important for you. I think we need to plant more trees. I also feel as individuals we can make very little changes that would affect, you know, climate change. Don't litter, don't cut your trees, you know, try to eradicate fossil fuels, you know, go green. That's so, what do you apply these things in your daily life, or do you try to? Yaar, I really try to. I have made a conscious effort to plant more trees in my house. I actually was in Chitral and I got some plants from there jo yahan pe nahi milte to do that. The only thing that I don't do personally is I don't drive a hybrid or an electric car, which I can't afford right now. But otherwise, yes, I try not to litter. I try not to. I try to kind of, you know,
play your role in whichever way you can. That's wonderful. I just want to know, because you're such a huge influencer, log aapko follow karte hain. For someone like you, you're over here to obviously represent and support the cause. कितना ज़रूरी है कि हमारी जो इंतज़ामिया है जो एक्चुअली पॉलिसीज़ बना रही है और जिनके पास ये पावर है कि दे कैन एक्चुअली ब्रिंग अबाउट एन इम्पैक्ट, वो इन चीज़ों पे फोकस करे और ऐसी पॉलिसीज़ बनाए जो कि इस कॉज को सपोर्ट करें. बहुत ज़रूरी है. एंड आई थिंक इमरान खान इज़ द ओनली leader that we have who's actually considered climate change and has talked about it. So I think it's we're in good hands. It's just that it's now a matter of implementing these policies. And how much do you think the society is aware about this issue? Or also I want to include international community ka jo role raha hai recently. Obviously duniya ke andar recognized issue hai, lekin jab first world ka leader kehta hai ki they do not think it's a real issue, what do you think about that? I think this is the most real issue in the world right now, more than any war, more than any political agenda. It is the biggest concern to have right now. Agar aapki jis duniya mein aap rehte hain wo nahi rahegi to aapko na in political agendas ka koi fayda hai. There is no point of fighting each other. You need to, this is something that everybody should take seriously. And I really think ke logon ko lagta hai ke people know about this, but I don't think they quite take it seriously. क्योंकि अगर अभी हम लोग सीरियसली ले रहे होते तो हम इतनी पोल्यूशन नहीं फैला रहे होते. अताबाद लेक की मैंने रिसेंटली वीडियोस देखी जिसमें दे पोल्यूटेड द एंटायर प्लेस एंड इट्स सच अ ब्यूटीफुल. सो आई थिंक दीज लिटिल थिंग्स हम लोगों को, वी डोंट इवन रियलाइज हाउ सीरियस दिस इज. सो या आई थिंक वी नीड टू डू मोर ऑफ दीज इवेंट्स फॉर पीपल टू टेक दिस स्टफ सीरियसली. Alright, wonderful. Thank you so much for talking to us, and I think this is a great sign that an influencer like that is over here and he's here to contribute in whichever way he can. So I think aur logo ko bhi samne aana chahiye aur apna jo role hai usko play karna chahiye jis tarike se bhi kar sakte hain. मेरे साथ क्लाइमेट चेंज एक्सपर्ट डॉक्टर इमरान खालिद साहब मौजूद हैं. सर थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस. आई वांट टू आस्क यू फर्स्ट ऑफ ऑल, एज अ एनवायरमेंटलिस्ट आपको ऑब्वियसली ज़्यादा नॉलेज है इस इशू के बारे में, इस प्रॉब्लम के बारे में. मैं जानना चाहता हूँ कि एक आम पाकिस्तानी के लिए आप उसको कैसे समझाएंगे कि जो इस वक्त एनवायरमेंट और क्लाइमेट का इशू है ओवरऑल, वो किस तरीके से पाकिस्तान को अफेक्ट करे और इस वक्त हमारी सबसे बड़ा कंसर्न क्या है? देखिए जी, हमारे यहाँ जो सैलाब आते हैं, ड्राउट्स आते हैं, कराची जैसे शहरों में हीट वेव्स आ रही हैं, ये सब चीज़ें तो वैसे भी आती रही हैं, लेकिन क्लाइमेट चेंज की वजह से अब ये ज़्यादा स्ट्रेंथन कर गए हैं, ठीक है, और ये एक तरह से ज़्यादा डेंजरस बन गए हैं. तो इसलिए हमें क्लाइमेट चेंज को एड्रेस करना पड़ेगा. क्लाइमेट चेंज हो क्यों रहा है? ये जो हम पोल्यूशन फैला रहे हैं, जो ग्रीन हाउस गैसेज जिन्हें कहा जाता है, कोयला जलाने से, तेल जलाने से, ये सब हवा में जाकर हमारी सेहत को के लिए मुज़र हैं और हमारे प्लानट के लिए भी मुज़र हैं. तो अब इसको रिजॉल्व करने के लिए आज यहाँ पे लोग मार्च कर रहे हैं और वो चाह रहे हैं कि हुकूमतें ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में कुछ ऐसे अमल लें जिससे ये जो प्रॉब्लम है इसको एड्रेस किया जा सके. राइट. और मैं आपसे जानना चाहूँगा, ऑब्वियसली प्रोटेस्ट जो है उसमें काफ़ी बड़ा टर्नआउट नज़र आ रहा है, एक अच्छी डिमांड जा रही है हुकूमत की तरफ, और मेरी बात हुई है क्लाइमेट जो चेंज मिनिस्टर हैं उनसे भी, उनका भी ये कहना है कि इन डिमांड्स को एक्सेप्ट किया जाएगा और हुकूमत इसके अंदर सीरियस है. तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ, क्या आपको लग रहा है कि पाकिस्तानी हुकूमत जितने भी उनने रिसेंटली स्टेप्स लिए या उनका जो एक ओवरऑल विजन है वो इस प्रॉब्लम के बारे में सीरियस हैं? और फिर आपकी इंटरनेशनल कम्युनिटी के बारे में क्या टेक है, जो कि एक्चुअली इमिजन में सबसे ऊपर है? अगर हम देखें वहाँ से इमिजन आ रही है, इफेक्ट ज़्यादा हम लोग हो रहे हैं, तो व्हाट डू यू हैव टू से अबाउट दैट? जी, आई थिंक वी विल हैव टू गेट सीरियस अबाउट इट. इसके अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं है. प्रॉब्लम्स हमारी इतनी बढ़ चुकी हैं कि 2010 का फ्लड, उसका बहुत एग्जाम्पल दिया जाता है, इट वॉज सच ए मैसिव
बट कि वो अब हमें डर है कि वो हर 100 साल की बजाय हर 10 साल बाद आना शुरू हो जाएगा. कराची में हीट वेव्स का आना, लाहौर में हीट वेव्स का आना, ये सब चीज़ें. गवर्नमेंट सीरियस अबाउट दैट? गवर्नमेंट के पास प्लान्स और पॉलिसीज़ हैं. हमारे पास 2012 से पॉलिसी है, हमारे पास एक क्लाइमेट चेंज मिनिस्ट्री भी है, बट सीरियसनेस तब आती है जब हम ऑन ग्राउंड उसके इम्पैक्ट्स देखना शुरू करें. तो अगर गवर्नमेंट अभी कुछ कर रही है तो अभी तक उसके इम्पैक्ट्स हमें उस तरह से नज़र नहीं आ रहे जिस तरह के आना चाहिए. आज आपने देखा कि मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर क्लाइमेट चेंज भी यहाँ पे थी, एडवाइजर टू द प्राइम मिनिस्टर ऑन क्लाइमेट चेंज थे, सेनेट की क्लाइमेट चेंज की हेड शी वॉज हेयर एज वेल. सो देर इज़ दिस जनरल अग्रीमेंट अमंगस्ट द डिसीजन मेकर्स के जी हमें इस पर आगे बढ़ना है. अब वो किस तरीके से बढ़ सकते हैं, सिविल सोसाइटी को लेकर, साइंटिस्ट को लेकर, रिसर्चर्स को लेकर और सिटीजन्स को लेकर, तभी जाके हम लोग इसको एड्रेस कर सकेंगे. पानी के हमारे पास मसले बढ़ने लगे हैं, वेस्ट के बढ़ने लगे हैं, इन सब चीज़ों को एड्रेस करने के लिए वी हैव टू बी ऑन द सेम पेज. अच्छा, मैं आपसे जानना चाहूँगा क्योंकि आप स्पेसिफाई कर सकते हैं, पाकिस्तान का सबसे बड़ा इस वक्त इशू क्या है क्लाइमेट चेंज के लिहाज से? क्लाइमेट चेंज के लिहाज से जी, क्लाइमेट चेंज सबसे पहले तो ये आपके पानी को अफेक्ट करता है. बारिशें हमारे पास बढ़ जाती हैं, बारिशें कम हो जाती हैं, सो मानसून को जी, तो मानसून्स विल डेफिनेटली गेट अफेक्टेड. दूसरा जो ग्लेशियर्स हैं हमारे नॉर्दर्न एरियाज में, ये वो ग्लेशियर्स हैं जो कि हमारे हिमालय में हैं, कराकोरम में हैं, क्योंकि ये हमारे एक तरह से वाटर रिजर्वॉयर्स हैं. ये हर गर्मियों में पिघलते हैं, थोड़ा सा पानी हमारे पास आता है, हमारे डैम्स भरते हैं. डर ये है कि ये पिघल जाएंगे अगले 50, 60, 70 सालों में, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंडिया में भी और नेपाल में भी. तो हमारे बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हैं और इनको एड्रेस करने के लिए हमें साथ मिलकर काम करना पड़ेगा. ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि हमने क्या करना है. जो ग्लोबली आपने बात की, ग्लोबली तो हमें कोल पे रिलायंस कम करनी पड़ेगी. पाकिस्तान भी कोल की तरफ जा रहा है. वी हैव टू हैव अ प्लान टू से कि जी अगले 15 सालों के बाद हम कोल जो है हर तरह से उस पर कम कर देंगे और रिन्यूबल्स की तरफ आएंगे. आपको लग रहा है ऐसा होगा, स्पेशली ऑयल के बारे में, क्योंकि ऑयल जो प्रोड्यूस कर रही है कंट्रीज उससे काफ़ी पैसा कमाती हैं, क्या वो इस पर कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार? ऑयल वाली बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे. सऊदी अरब, रशिया, द US, दे ऑल डिपेंडेंट, दे मेक मनी फ्रॉम दिस. तो उस पर हमें खुद एक तरह से प्रोग्रेस करना पड़ेगा. चाइना इज़ टेकिंग अ लीड ऑन सोलर्स, वी कैन डू द सेम थिंग. हमें ज़रूरत है, हमें इंडस्ट्री की ज़रूरत है, वाई कैंट वी टेक अ लीड ऑन विंड पावर फॉर एग्जाम्पल. गवर्नमेंट की एक अभी रिन्यूएबल एनर्जी पॉलिसी आने वाली है, ड्राफ्ट स्टेज में है. उसमें कहा जा रहा है कि 30% ऑफ द एनर्जी विल बी फ्रॉम रिन्यूएबल्स बाई 2030. तो अगले 10-12 साल में 30% आपकी रिन्यूएबल से आएगी, लेकिन इस वक्त सिर्फ 3-4% है रिन्यूएबल से. तो नॉट गुड इनफ, और उस पर हमें बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है, मेहनत करने की ज़रूरत है और फोकस करने की ज़रूरत है. और ये फोकस इस वक्त गवर्नमेंट नज़र नहीं आ रहा, अनफॉर्चुनेटली. लेट्स सी व्हाट हैपेंस मूविंग फॉरवर्ड. थैंक यू सो मच फॉर टॉकिंग. थैंक यू सो मच. और इसी के साथ मार्च के इख्तिताम के साथ हमारे शो का इख्तिताम भी हो गया. इनफैक्ट अभी मार्च जो है वो वापस जाएगी ऑल द वे टू द प्लेस जहां से स्टार्ट हुआ था F6 के अंदर. और मैं आखिर में ये बताना चाहता हूं, ये जो मार्च था ये ऑर्गेनाइज़ किया था आम लोगों ने मुख्तलिफ सिटीज़ के अंदर, मोर देन 20 सिटीज़ पाकिस्तान के अंदर एक ही वक्त पर लोग बाहर निकले और उन लोगों ने इस मार्च के अंदर शिरकत की और अपने मुजाहरों के थ्रू जो गवर्नमेंट से उनके सामने 10 डिमांड्स रखी ताकि वो क्लाइमेट चेंज का जो बहुत बड़ा इशू है इस पर काम कर सकें. आई होप आपको हमारी ये कावश पसंद आई होगी. हमने इस पूरे मार्च को कवर किया और साथ जो एक बहुत बड़ा इशू है क्लाइमेट चेंज का जो दुनिया भर में मुख्तलिफ कंट्रीज़ को अफेक्ट कर रहा है उसके बारे में अवेयरनेस फैलाई. अगर आपको वीडियो पसंद आई, डोंट फॉरगेट टू लाइक द चैनल एंड सब्सक्राइब एंड शेयर एंड ऑल्सो प्रेस द बेल आइकॉन. अगली दफ़ा तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.